सही चॉकलेट है। आज हम वीडियो बनाने के लिए रखे और दादी हमको आज हमारी तबीयत खराब है तो डैडी हमको ये खाने नहीं देते, इसलिए अब दादी हमको दे देती है। अभी हम इनको अनबॉक्स करेंगे। चलो देखते हैं पहले नंबर। सबसे पहले लॉलीपॉप। देखिए दोस्तों, इसमें ऐसे जमाएंगे। अभी और लगेगी अभी और लगेगी। हमने अभी लॉलीपॉप नहीं बनाया, एक बची है। देखिए दोस्तों, हमने लॉलीपॉप बना दिया है। आपको ये वाली लॉलीपॉप कैसे लगी? अब मुंह में पानी आ रहा है, खाएंगे? अब हम लोग ये वाला बॉक्स खोलेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये वाली चॉकलेट ऐसे जमाएंगे। कर दो। दोस्तों, इतनी सारी चॉकलेट आप मुझे ले ली है, खाने का मन करने लगा, पर मैं अभी नहीं खाऊंगी, रात हो गई है। फिर इन्हें बॉक्स में रख देते हैं, फिर दूसरा खोलेंगे। अब हम आपको टॉयज वाली चॉकलेट दिखाएंगे। ये देखिए, ये है बॉल, ये है ताला, ये है भोपू, ये है हेलीकॉप्टर, ये है वूश, ये भी हेलीकॉप्टर, ये है क्या है डैडी? ये हमें नहीं पता ये क्या है। तो और ये बेढक है, ये है हेलीकॉप्टर, ये है घड़ी, कितनी सुंदर। डैडी थोड़ा सा और है जितना है। ये है एक बार और बॉल, छाता, एरोप्लेन, एग। अब हम लोग अगली चॉकलेट दिखाएंगे। ये है मेरे पास एक लॉलीपॉप को बॉक्स। हम इसे ट्राई करेंगे ऊपर करके। यम्मी तो लग रही है, इस तरह पर खास नहीं लगी दोस्तों। एक बार इसको टेस्ट करते हैं। अरे दोस्तों, ये तो अच्छी नहीं निकली। हमारे पास एक और बॉक्स। अरे तो ज्यादा हो गई थोड़ा। तो इसको ओपन करेंगे। ये तो क्ले की तरह दिख रही है, ये तो क्ले की स्मेल आ रही है। हम नहीं खाएंगे इसको। हाँ। अब मैं आपको बड़ी वाली चॉकलेट दिखाऊंगी। देखिए, ये देखो कितनी बड़ी बड़ी चॉकलेट। ये इसको तो मैं पूरी चॉकलेट खा जाऊंगी। फिर अब निकालती हूँ। यम्मी, कैसा अच्छा टेस्टी। यम्मी।
खाएंगे। मेरे पास सबसे बड़ी चॉकलेट का डिब्बा है। मैं इसको पूरी निकालती हूँ। ये तो दोस्तों मजे लग रही है। वाह, मम्मा हम चॉकलेट खाए भी है। वाह, वाह, ये तो टेस्टी लग रही है। कौन सी है? मेलोडी। नहीं, इसको ऐसे ही दे। अभी मैगी बन के आ गई इतनी जल्दी। चॉकलेट के साथ मैगी फ्री है? चॉकलेट के साथ मैगी फ्री है। वाह, इसका टेस्ट तो अच्छा है। इसका टेस्ट अभी चॉकलेट ही है। ओके, अब हम कल बताएंगे मैगी खाएंगे।